तो भाई वीडियो छोटी रखने के लिए भाई वो करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। चलो बाय। एक भाई बोल रहे थे मोटो वाले में चला के दिखाओ। ठीक है भाई, वो भी हो जाएगा। हेलो दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपनी एक और नई वीडियो में, और ये है एपिसोड नंबर 4 हमारी एक्सपेरिमेंट सीरीज़ का। तो आप देख सकते हैं ये है गोवो 900 ओरिजिनल सबवूफर कैबिनेट के साथ, बट इसमें सबवूफर ओरिजिनल नहीं है, इसका ओरिजिनल सबवूफर है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं ये एक्चुअली है 950 का। और आप सोच रहे होंगे कि 950 वाले में तो इतनी बेस है नहीं, तो ये इंसान हमको दिखा क्यों रहे? तो मैं आपको बताना चाहूँगा 950 का जो साउंड बार है उसके जो बेस आईसी एंड जो एम्प है वो 900 जितने पावरफुल नहीं है। इस वाले सबवूफर की आउटपुट कम आती है। बट हमने जब इसके साथ कनेक्ट करा अपने गोवो 900 के साथ 950 को, तो ओरिजिनल 900 वाला ही आउटपुट मिला। और आप सोच रहे होंगे कि ये दोनों एक साथ कनेक्ट कर रखे हैं तो आउटपुट कम हो गया होगा, पर भाई कहीं पे भी कुछ कम नहीं हुआ। एक्चुअली मेरे को तो ये लगता है एक नंबर और मतलब अच्छा प्रोडक्ट बना दिया मैंने अपनी हरकतें करके। तो आपको सबसे पहले दिखाऊंगा पीछे। तो ये देखो भाई, 2 तारे इस तरह कर रखी है, टेप रखिए कि आपस में मिलके पटाखा ना बोल जाए। ठीक है, तो एक बार आपको पहले कंफर्म कराता हूँ कि दोनों के सबवूफर चल रहे हैं। फ्लैक्स देखना, ठीक है। तो आपने देख लिया होगा इन दोनों में दोनों सबवूफर कनेक्टेड है विद गोवो 900 साउंड बार। अब हमें करना क्या है? कुछ भी नहीं भाई, अब हम करेंगे अपना साउंड टेस्ट। अब महसूस करते हैं बेस कैसी है। मेरे को तो यार एक्साइटमेंट हो रही है, क्योंकि गोवो 950 जो ओरिजिनल एक साउंड प्रोड्यूस करता है उससे तो बेटर ही साउंड आई थी एक एक्स्ट्रा सबवूफर मिला के, फिर भी वो एक दमदार चीज़ नहीं आई थी। और ये मैं इसको सुन चुका हूँ, ये भी अभी तक जला नहीं है। और देखते हैं भाई वीडियो बनाते बनाते जल जाए। चलो भाई स्टार्ट करते हैं फिर। बेस एंड ट्रेबल दोनों फुल हैं। वॉल्यूम है इसकी 18। रात के बज रहे हैं 10:10 और पहला गाना प्ले करते हैं। अभी मैं अलमारी की चिपक के खड़ा हुआ हूँ, ठीक है। वीडियो मतलब फ़ोन के अंदर देख रहा हूँ मैं वीडियो कैसे बन रही है। भाई जो बेस ऐसी आ रही है ना भाई, दिमाग खराब, गुदगुदी हो गई भाई पूरे शरीर में। यहाँ पे शायद ये कर दिया मैंने गरम, इसको 1 सेकंड। तो एक्चुअली ये गरम होकर डिस्कनेक्ट नहीं हुआ था, ये ना कुछ एक प्रॉब्लम है, ये ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट वाली गोवो 900 में है। ये कभी कभी बीच में आ जाती है प्रॉब्लम एकदम से, तो ये अपने आप ही डिस्कनेक्ट हो गया था। देख लो अब वापस। अरे कहाँ गया बटन चलना?
काफ़ी बढ़िया गाना है, इससे अच्छा पता लग जाएगा इसमें बेस कैसी है। ओके, अभी जैसे ये गाना प्ले हुआ है, जो मेरे पीछे दरवाजा उसके ऊपर जो शीशा है वो हिल रहा है। वॉल्यूम 21 है। और भाई देख लो, नया रिमोट ले लिया। खींचू अपने पागलपन की फोटो है फैक्ट, मैंने खींची अपने आईफोन से पर मोमेंट कोडैक, मैंने आया पत्ते पैक करने बस यू शुड नो दैट। भाई क्या लो थम पा रहा है इन दोनों सबवूफर का मिलके वो क्या साउंड है यार। तो अब हमें पता लगेगा मशीन गन की साउंड चला के देखते हैं हम। पहले अपना टीवी दिखाता हूँ मैं तुम्हें, तब तुम्हें ज़्यादा आइडिया लगेगा। ठीक है, अब मशीन गन की ना साउंड देखते हैं कैसी आती है, वूफर कैसे रिएक्ट करेगा इस पर। भाई मुझे दिल्ली से मुंबई लाना हो तो प्लीज 2 से 6 गज के बीच ही लाना, लगे हाथ में अपना दूसरा काम भी निपटा ही लूंगा। क्यों भाई, आपका ट्रांसपोर्ट का बिजनेस है क्या? तो भाई वीडियो छोटी रखने के लिए भाई इतने गाने ठीक है, इतनी वीडियोस ठीक है। तो आप मेरे को बताओ, आपको इसकी साउंड अच्छी लगी है या फिर गोवो 950 की, मतलब एक्सपेरिमेंट वाले? क्योंकि गोवो 900 तो 950 से बेटर ही है अगर आपको लाउडनेस और एक पंची बेस चाहिए। और ये तो भाई, ये तो जो दो मिला दिए ना मैंने एक साथ, एक नंबर प्रोडक्ट बन गया। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ भाई, एक भाई बोल रहे थे मोटो वाले में चला के दिखाओ। ठीक है भाई, वो भी हो जाएगा, वो करेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। चलो बाय। तो भाई एक महंगा साउंड बार ढूंढ रहे हो तो भाई बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। तो ये है सैमसंग B550, ये है पॉल्क ऑडियो सिग्ना S2। इसका प्राइस है 20,000, कभी कभी सेल में सस्ता हो जाता है। और ये है अपना सैमसंग B550 जो कि एक काफी पॉपुलर मॉडल है। तो लुक्स आप देख सकते हैं आपके सामने है, तो आप मेरे को बता सकते हो आपको इसमें लुक्स किसकी अच्छी लग रही है, तो आप मेरे को अपना जेन्युइन रिएक्शन बता सकते हो। भाई एक बार आप अपने लुक्स देख सकते हैं अपने साउंड बार्स की। तो सबसे पहले आपको दिखाऊंगा सैमसंग का B550, सामने मेटल की